Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, students, teachers and parents. Today we are going to start unit 2 of New Oxford Modern English book 2 for class 2. And the title of this story is The Trap. As you can see in the picture that there is a tiger and it has been trapped in a cage, and there is a boy who is talking to the tiger, and behind the tiger you can see they are standing in a jungle. And it is an interesting story. It seems to be an interesting story. So let's start the reading and translation, and take out your lead pencils, and you have to point out all the lines which I am reading. Aur us pe aapne dhyan rakhna hai. Be attentive on those lines, okay? And underline the difficult words and write their meanings on top of them. And so that when you read and translate your text yourself, you have all the meanings in front of you. So let's start. These are the words to know, and I will tell you the meanings of these words at the end of the chapter, okay? And after the reading and translation. First, we will do the reading and translation. Once upon a time, a tiger was caught in a trap. Ek dafa ka zikr hai ki ek cheeta ek jaal mein phans gaya. Trap ka kya matlab hai? Underline the word trap. Trap ka kya matlab hai? Jaal. He tried and tried to get out. उसने बाहर निकलने की बहुत कोशिश की. But the trap was very strong. लेकिन वो जाल बहुत मजबूत था. And he could not get through the bars. और वो सलाखों से बाहर नहीं निकल सकता था. Bars का क्या मतलब है? सलाखें. इसको underline करें आप. और इसका मतलब है सलाखें. Just then, उसी वक्त, a boy came walking by. एक लड़का वहाँ चलता हुआ आया. Walking by का क्या मतलब? कि उधर से गुजरा, यानी कि. The tiger cried out, चीता चिल्लाया, let me out my friend, मेरे दोस्त मुझे बाहर निकालो, please let me out of this awful trap, बराए मेहरबानी मुझे इस खौफनाक या अजियतनाक, awful का क्या मतलब है? अजियतनाक. इसको underline करें, underline the word awful and write its meaning on top of it, अजियतनाक. Trap का क्या मतलब है? जाल. यानी वो उसे कह रहा है कि please let me out of this awful trap. No, said the boy. नहीं, लड़के ने कहा. You will eat me up. तुम मुझे खा जाओगे. No, said the tiger. नहीं नहीं, चीते ने कहा. I shall be your friend and servant. मैं तुम्हारा दोस्त और गुलाम बनूंगा. Servant का क्या मतलब है? गुलाम, यानी नौकर, ठीक है. Then he cried and cried until at last the boy opened the door. फिर वो इतना रोया कि आखिरकार लड़के ने दरवाज़ा खोल दिया. The tiger immediately caught hold of him. चीते ने एक दम उसे, यानी फ़ौरन उसे पकड़ लिया. इमीडिएटली को अंडरलाइन करें और इसका मीनिंग लिखें फ़ौरन. यू फूल, तुम बेवकूफ़, रॉड द टाइगर, चीता धाड़ा. रॉड का क्या मतलब है? ये जो जंगली जानवरों की आवाज़ होती है जिसमें वो बहुत ऊंचा जो है वो आवाज़ निकालते हैं, उसको रॉड कहते हैं, ठीक है. रॉड का मतलब धाड़ा. नाउ आई शैल ईट यू अप, अब मैं तुम्हें खा जाऊँगा. नेक्स्ट पेज. The boy started to cry. लड़के ने रोना शुरू कर दिया. And the tiger said, और चीते ने कहा, All right, ठीक है. Perhaps I will let you go. शायद मैं तुम्हें जाने दूँ. Ask for help from three things you see. तीन ऐसी चीज़ें जो तुम्हें नजर आएँ, उनसे मदद मांगनी है तुमने. If they agree to help you, अगर वो तुम्हारी मदद करने को राज़ी हो जाते हैं, I shall let you go, तो मैं तुम्हें जाने दूँगा. First, सबसे पहले, the boy asked a great tree, लड़के ने एक बहुत बड़े दरख्त से पूछा, in the forest for help, जो कि जंगल में मौजूद एक बड़े से दरख्त से मदद के लिए पूछा. But the tree laughed, लेकिन दरख्त हंसा. Why should I help you, मैं तुम्हारी मदद क्यों करूं, said the tree. दरख्त ने कहा, you are lucky, तुम खुशकिस्मत हो, people take my fruit and cut my branches, लोग मेरा मुझसे फल लेते हैं और मेरी शाखें काटते हैं. ब्रांचेस का क्या मतलब है? शाखें. Nobody helps me, कोई मेरी मदद नहीं करता. Go away, चले जाओ. Next, उसके बाद, द बॉय सॉ अ बुलक वर्किंग इन अ फील्ड, लड़के ने एक भैंसे को खेत में काम करते हुए देखा. बुलक का क्या मतलब है? भैंसा. ये जैसा आप यहाँ पे ये इसमें देख रहे हैं पिक्चर में. ही आस्क्ड द बुलक फॉर हेल्प, उसने भैंसे से मदद के लिए पूछा. यू आर लकी, तुम खुशकिस्मत हो, सेड द बुलक. बुलक ने भैंसे ने कहा, आई वर्क हार्ड ऑल डे, मैं सारा दिन सख्त मेहनत करता हूँ, एंड गेट लिटल टू ईट, और मुझे बहुत कम खाने को मिलता है. नोबडी हेल्प्स मी, कोई भी मेरी मदद नहीं करता. गो अवे, चले जाओ. फाइनली, आखिरकार, द बॉय सेड टू द रोड, लड़के ने सड़क से कहा, ओ रोड, ए सड़क, प्लीज़ आस्क द टाइगर टू सेट मी फ्री, बराए मेहरबानी इस चीते को कहो कि मुझे आज़ाद कर दे. सेट मी फ्री का क्या मतलब है? आज़ाद करना, मुझे आज़ाद कर दे. नेवर, कभी नहीं, सेट द रोड, सड़क ने कहा. यू आर लकी, तुम
खुशकिस्मत हो, लुक एट मी, मुझे देखो, पीपल वॉक एंड राइड ऑल ओवर मी, लोग मुझ पर चलते और अपनी गाड़ियाँ दौड़ाते हैं. राइड का क्या मतलब है, मतलब जो भी, यानी कि साइकिल, मोटरसाइकिल, ट्रक, मतलब एनी व्हीकल जो जो जिसको हम रोड पर राइड करते हैं, ठीक है, मुझ पर ट्रैफिक चलाते हैं. दे थ्रो रबिश ऑन मी, वो मुझ पर कूड़ा क्रिकेट फेंकते हैं. रबिश का क्या मतलब है, कूड़ा क्रिकेट. नोबडी हेल्प्स मी, कोई भी मेरी मदद नहीं करता. गो बैक टू द टाइगर, दोबारा वापस चीते के पास चले जाओ. द बॉय वॉज सैड, लड़का बहुत उदास था, बट ही वॉज ऑल्सो ऑनेस्ट, लेकिन वो ईमानदार भी था. ही वॉक बैक टू द टाइगर, वो दोबारा चीते के पास चला गया. ऑन द वे ही मेट अ जैकल, अपने रास्ते में उसे एक लूमड़ी दिखाई दी. जैकल का क्या मतलब है, लूमड़ी, ठीक है. व्हाट्स द मैटर बॉय, क्या मसला है लड़के, आस्क द जैकल, लूमड़ी ने पूछा. द बॉय टोल्ड हिम अबाउट द टाइगर, लड़के ने उसे चीते के बारे में बताया. द जैकल फेल्ट सैड, लूमड़ी को बहुत अफसोस हुआ. आई विल हेल्प यू, मैं तुम्हारी मदद करूँगी, ही सैड, मैं तुम्हारी मदद करूँगा, यानी कि वो मेल लूमड़ी थी, ठीक है, लूमड़ उसे कहते हैं. आई विल हेल्प यू, मैं तुम्हारी मदद करूँगा, ही सैड, उसने कहा. एंड वेंट विद द बॉय टू द टाइगर, और लड़के के साथ चीते के पास चला गया. हाउ डिड यू गेट इन टू द ट्रैप इन द बिगनिंग, तुम शुरू में ही जाल में कैसे फंसे थे, ही आस्क्ड द टाइगर, उसने चीते से पूछा. लाइक दिस, इस तरह, रिप्लाइड द टाइगर, चीते ने जवाब दिया. बट हाउ, लेकिन कैसे, शो मी, मुझे दिखाओ, सेट द जैकल, लूमड़ ने कहा. द टाइगर वॉक बैक इन टू द ट्रैप, चीता दोबारा जाल के अंदर या उस पिंजरे के अंदर चला गया. एंड एट वंस द जैकल शट द डोर, और लूमड़ ने अचानक एकदम से दरवाज़ा बंद कर दिया. नाउ स्टे देयर, अब यहीं रहो, सेट द क्लेवर जैकल, चलाक लूमड़ ने कहा. एंड ही एंड द बॉय वेंट अवे, और वो और लड़का दूर चले गए. ये यू कैन सी इन दिस पिक्चर दैट द क्लेवर जैकल had the clever jackal has again trapped the tiger in that trap, और because tiger जो था उसने झूठ बोला था लड़के से, और उसने कहा था कि मुझे निकालो तो मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा और मैं तुम्हारा गुलाम बनूंगा. लेकिन जैसे ही लड़के ने उसे बाहर निकाला तो उसने क्या कहा, वो उसे खाने लगा, ठीक है. फिर लड़के ने उसे मदद मांगी और लड़के ने उससे इल्तजा की कि मुझे छोड़ दो, मैं जन से मैंने तुम्हारी मदद की है. तो वो उससे कहता है कि चलो ठीक है, मैं तुम्हारी मदद कर दूंगा, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा अगर तुम तीन चीज़ों से हेल्प मांगो, ठीक है, जोन सा, और अगर जोन सा उनमें से किसी ने भी तुम्हारी मदद की तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, ठीक है. लेकिन वो सबसे पहले किसके पास जाता है, वो सबसे पहले एक जंगल में लगे एक बड़े से दरख्त से अपनी वो मांगता है मदद, लेकिन वो उसका इनकार कर देता है, ठीक है. और फिर वो एक भैंसे से मदद मांगता है, वो भी उसको इनकार कर देता है. और फिर वो एक रोड से मदद मांगता है, वो भी उसको इनकार कर देता है. फिर वो उदासी के साथ, ऑनेस्टी के साथ जो है वापस, लेकिन वो वहाँ से लड़का जो था वो वहाँ से भाग भी सकता था, ठीक है. लेकिन वो ऑनेस्ट था, वो दयानतदार था, इसलिए उसने अपना वादा निभाया, ठीक है. और वो दोबारा से टाइगर के पास जा रहा था कि रास्ते में उसे लूमड़ नजर आया, ठीक है. और लूमड़ ने उससे पूछा, जब तो लड़के ने उसे सारा कुछ बताया, लूमड़ उसके साथ गया. उसने जो उनसे चलाकी के साथ टाइगर से कहा कि तुम पहले कैसे बंद हुए थे इसमें जाल में, तो टाइगर ने कहा कि इस तरह. तो उसने कहा कि मुझे करके दिखाओ उस तरह. जब उसने करके दिखाया, वो उसके अंदर गया पिंजरे के, तो उसने चलाक लूमड़ ने जो है वो दरवाजा उसका बंद कर दिया और उसको कहा कि तुम यहीं रहो. तो अब आपने यहां पर ये पेज नंबर 2 पे है दिस बॉक्स. वाइल रीडिंग, वाइल रीडिंग यू हैव टू आंसर. The tree, the bullock and the rod did not help the boy. Why? आपने इसका आंसर लिखना है. ये आपकी असाइनमेंट है, ठीक है. एक आपकी इस चैप्टर में अभी जो हमने इस पार्ट की जो असाइनमेंट है वो आपकी दो असाइनमेंट्स हैं. एक तो आपने इसके सारे जो डिफिकल्ट वर्ड्स हैं उनको अंडरलाइन करके उनके मीनिंग्स लिखने हैं रफ कॉपी पे, ठीक है. उनके स्पेलिंग्स याद करने हैं, उनके मीनिंग्स लिखने हैं, ठीक है. और दूसरी आपकी ये असाइनमेंट है, ठीक है, जिसमें आपने ये बताना है कि ट्री ने, बुलक ने और रोड ने उसकी मदद क्यों नहीं की. मैं इसका आंसर आपको बता देती हूँ अपने वर्ड्स में, ये फिर आपने खुद से लिख के और सोच के बताना है. इसका आंसर जो है ये आपको यहाँ पे टेक्स्ट में ही मिल जाएगा, ठीक है. ट्री ने उसकी क्यों हेल्प नहीं की, ट्री ने उसको कहा कि मेरी भी कोई हेल्प नहीं करता, नोबडी हेल्प्स मी, पीपल टेक फ्रूट्स एंड फ्रॉम मी एंड दे कट माई ब्रांचेज, यानी कि वो मुझसे फल भी ले देते हैं और फिर मेरी ब्रांचेज भी काटते हैं, यानी कि मुझे तकलीफ पहुंचाते हैं और मेरी कोई मदद नहीं करता, ठीक है. बुलक ने क्या कहा, बुलक सेड दैट आई वर्क हार्ड डे एंड नाइट बट आई गेट वेरी लिटल टू ईट एंड नोबडी हेल्प्स मी, यानी कि उसको इस बात का गुस्सा था कि मैं भी इतनी ज़्यादा मेहनत करता हूँ लेकिन मुझे खाने को इतना कम मिलता है, तो मेरी भी तो कोई हेल्प नहीं करता, इसलिए मैं भी तुम्हारी हेल्प नहीं करूँगा, ठीक है. देन द रोड the road refused to help the boy because he was also angry that people walk and run on me and ride on me and they throw rubbish on me and I lay here all the day और nobody helps me, तो इसलिए वो भी गुस्सा था, ठीक है. ये मैंने आपको अपने वर्ड्स में बताया, अब आपने ये लिख कर, तो ये मुझे जो है इसकी आपने मुझे